हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हो आज मैं करोल बाग आया हूँ अपनी बाइक का टायर चेंज कराने। और आज आपको मैं दिखाऊंगा यहाँ पे ऑफ रोड बाइक की टायर मिलती है और आप चाहे तो यहाँ पे अपनी बाइक कम रेट में चेंज करा सकते हैं। लेट्स कम एंड सी। गाइस, मेरी बाइक में टायर लग गई है, मेरी बाइक। और अभी बताएंगे आप लोग सर की क्या क्या यहाँ पे क्या क्या स्पेशलिटी है शॉप की। और आप लोग अगर आओगे तो उसमें आपको डिस्काउंट मिलेगा अगर आपने मेरे चैनल पर रेफर किया। सर आप बताइए थोड़ा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके सारे कस्टमर्स को डिस्काउंट मिलेगा। लाइक अभी भी डिस्काउंट आपको मिला है, सेम अप्लाइज टू अदर कस्टमर्स रेफर्ड बाय यू। और सबसे बड़ी बात है, चीज़ 110% फ्रेश होगा, सेम मंथ का होगा प्रोडक्शन। ये बहुत बड़ी बात है। आप ऑल ओवर कहीं भी जाएंगे, डेट ऑफ प्रोडक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि रबर प्रोडक्ट है। तो जैसे अभी आपका टायर डलवाया है तो ये फ्रेश इसी मंथ का प्रोडक्शन का डेट होगा, तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। प्राइस तो ठीक है, सब 150 रुपये इधर उधर होता है, दैट्स हार्डली मैटर्स टू यू। क्वालिटी वाइज एंड प्रोडक्ट विल बी नोबडी कैन चेक, बेस्ट प्रोडक्ट। और सारी वैरायटी है, एनीथिंग यू वांट यू कैन गेट इट इन मोटरसाइकिल डिवीजन। कई जैसा आप सुन रहे हो कि आपको यहाँ पे लेटेस्ट प्रोडक्ट मिलते हैं और बेस्ट क्वालिटी मिलती है। और अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो विद इन गारंटी वारंटी पीरियड आपको रिप्लेसमेंट भी मिलता है। और ये ऑथेंटिक शॉप है, करोल बाग की बहुत फेमस शॉप है। तो आप लोग को से भी रिक्वेस्ट है कि आप अपनी बाइक में जो टायर चेंज कराना है यू मस्ट विजिट सर शॉप। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। ये 140/70/70 रेल्को है। अच्छा, ये ऑफ रोड और ऑफ वन ऑन है, मतलब पीछे के अंदर ये आप जैसे हिल स्टेशन जाना है, कच्चे पक्के में जाना है तो ये आइडल है। और ये ट्राइड एंड टेस्टेड है, जितना राइडर्स है सब ये रेल्को डालते हैं। मतलब ये लेह लद्दाख के लिए भी लेह सही है? लद्दाख के लिए एक्सेलेंट है। ड्यूक 390, डोमिनार, FZ सब यही डालेंगे। और फ्रंट के लिए हमें ज़्यादा ऑफ रोडिंग नहीं चाहिए होता क्योंकि फ्रंट हैंडल से लिंक्ड होता है। ज़्यादा ऑफ रोडिंग डालेंगे ना तो आपका हैंडल वॉबल करेगा और हैवीनेस आएगी शोल्डर से। तो ये जो टायर है आगे के लिए आइडल है। ये कॉम्बिनेशन आपके लेह लद्दाख के लिए सबसे बेस्ट है। ठीक है। और आपके शॉप पे और किस किस टाइप के टायर मिलते हैं? फिर ये पड़े हैं, ये देखो, ये MR भी हो सकता है। फिर अच्छा, ये मिचलिन है, ये C8 है, तो सारी वैरायटी है। ये अपोलो है, लेकिन आउट ऑफ द होल लॉट ट्रेल के लिए और रेल्को अच्छा है। ट्रेन के लिए तो इसकी प्राइस क्या रहेगी? रेल्को पीछे का टायर आपको 27 का, और मतलब ये 27 का, ये 2700, वो 1600। ये 1600। ओके। तो गाइज़ आप लोग भी आ सकते हो यहाँ पे, काफ़ी कम डिस्काउंट रेट में मिल जाता है और क्वालिटी बहुत अच्छी रहती है। आप देख सकते हो शॉप। और हमारे अगर व्यूअर आएंगे तो आप उनको डिस्काउंट? हाँ, डेफिनेटली स्पेशल डिस्काउंट है। यू इसको कोई ऐसी बात नहीं। और आप जो रेफर करोगे तो ये डिस्काउंट। अभी मैं अपनी बाइक में इसको इंस्टॉल कराऊंगा और आपको उसके आगे के वीडियो दिखाता हूँ। हाँ, वसीम नाम है। वसीम भैया, आप अगर इस शॉप पे आते हैं तो यहाँ वसीम जी से मिलिए। और ये दुकान का नाम है देख सकते हो यहाँ पे मेरी बाइक नई टायर लगने वाली है।
ये थोड़ा क्लीन कर देना है चैन इस पॉकेट। चैन इस पॉकेट सही है, चेंज करना पड़ेगा उसे? नहीं सही है। सही है। गाइस मतलब कितने किलोमीटर पे चेंज कर लेना चाहिए? आगे वाला पीछे वाला? आगे दोनों बताओ। आगे वाला 30,000 चल जाता है। 30,000। आगे जाना पड़ेगा नहीं। गाइज़ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। गॉड ब्लेस यू ऑल।